नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका गवर्नमेंट जॉब्स यूपी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। काफ़ी दिन बाद आज आप लोगों से बात करने का मौका मिला है वीडियो बनाने का। काफ़ी व्यस्तता के कारण वीडियो नहीं बन पा रहे थे, लेकिन चलिए खैर कोई नहीं। आप में से बहुत सारे लोगों ने मैसेज भी किए थे बहुत सारी चीज़ों को पूछने के लिए। उनको सबसे पहले बात तो माफ़ी चाहेंगे कि समय नहीं दे पाए आप लोगों को। किसी कारण से कुछ घर पे भी कुछ चीज़ें थी और किसी कारण से समय नहीं दे पाए, लेकिन अब फ़िलहाल कोई बात नहीं है। अब कोशिश करेंगे कि कम से कम हफ्ते में एक बार आप लोगों के साथ वीडियो तो आप लोगों को मिलते ही रहेंगे जब भी कोई ज़रूरी होगा। लेकिन अगर वीडियो नहीं भी आता है तो कोशिश करेंगे कि एक बार हफ्ते में एक बार कम से कम लाइव सेशन आप लोगों के साथ हो सके, ताकि आप लोगों की जो भी दिक्कतें हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, भर्ती प्रक्रियाएँ जो रुकी हुई हैं, जिनका काम नहीं आगे बढ़ रहा है। सबसे ज़्यादा परेशान अपने असिस्टेंट अकाउंटेंट वाले हैं जो यूपी ट्रिपल एस सी वाले हैं, और बहुत सारी और भी कई सारी चीज़ें हैं। तो कोशिश की जाएगी कि अब लाइव सेशन कम से कम वीक में एक बार तो रख ही लिया जाए, ताकि आप लोगों से थोड़ा रूबरू हो जा सके, थोड़ा बात की जा सके। अभी फ़िलहाल जो हम बात करेंगे वो यूपी ट्रिपल एस सी ने जो कनिष्ठ सहायक, जूनियर असिस्टेंट और स्टेनो भर्ती जो पुरानी भर्ती हैं, उनका जो है टाइपिंग का और स्टेनोग्राफी जो पेपर होता है, स्टेनो शॉर्ट हैंड टेस्ट होता है, तो उनकी जो है डेट्स और टाइम और जो भी चीज़ें हैं वो जारी कर दी हैं। नवंबर से दिसंबर तक ये पेपर चलेंगे। आपका जो टाइपिंग है कुछ जूनियर असिस्टेंट की 2 भर्तियां हैं। एक सिर्फ जूनियर असिस्टेंट के नाम से आई थी और एक जूनियर असिस्टेंट और जूनियर क्लर्क के नाम से आई थी, मतलब कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ लिपिक के नाम से आई थी। तो वो दोनों अलग भर्तियाँ थी और जिस सिर्फ जूनियर असिस्टेंट की अलग भर्ती थी और एक स्टेनो की भर्ती थी, जो ये आपका पिछले आयोग में जब था तब ये भर्तियाँ निकली थी। तो उनका जो है टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल जारी कर दिया है आयोग ने। आइए देख लेते हैं पहले क्या शेड्यूल है, कैसे क्या है सारी चीज़ें। तो ये है दोस्तों, ये आज 11 अक्टूबर की नोटिस है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन की विज्ञापन संख्या 1 परीक्षा 2017 द्वारा कनिष्ठ सहायक विशेष चयन के 115 रिक्त पद। ये आया था आपका 2017 बाद में आया था। इसके पहले आया था कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन सम्मिलित 26 परीक्षा 2016। इसमें कनिष्ठ सहायक के 536 पद थे और एक आंसू लिपिक का जो स्टेनो का आया था, स्टेनोग्राफर का, उसमें 352 पद थे, 27 परीक्षा 2016। तो इनमें जो है जो आपके दोनों एक परीक्षा 2017 है जिसमें कनिष्ठ सहायक के 115 पद हैं, और जो आपका 26 परीक्षा 2016 जिसमें कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ लिपिक के 536 पद हैं। इन पदों पर हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग का टेस्ट होगा, जो दोनों आपको पास करना रहेगा। और जो स्टेनोग्राफर है 27 परीक्षा 2016 विज्ञापन संख्या, उसमें आपका जो है आशु लेखन, मतलब वो शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा। और टंकड़ जो है आपका हिंदी और इंग्लिश पे, मतलब हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगा। तो देख लेते हैं कैसे क्या है। एक परीक्षा 2016 जो है कनिष्ठ सहायक, जिसमें एक आपकी कनिष्ठ सहायक के 115 पद हैं, तो इसका आपका 1 और 2 नवंबर को आपका टाइपिंग टेस्ट होगा हिंदी और इंग्लिश का। 10 से 1 2 पालियों में है, 10 से 1 है और 2 से 5 है। लखनऊ में होगा ये। लखनऊ में ITI जो आपके ITI है लखनऊ में, वहाँ पे होता है। ITI चारबाग, ITI अलीगंज, कई सारी जगहों पे, तो वहाँ पे होंगे। और जो आपका 26 परीक्षा 2016 जिसमें 500 कुछ पद हैं कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ लिपिक के, वो आपका 13 नवंबर से 21 नवंबर तक चलेगा। और जो आपका शॉर्ट हैंड जो और टाइपिंग टेस्ट है वो आपका 23 नवंबर से 7 दिसंबर तक चलेगा। ठीक है। इसमें अंग्रेजी टंकड़ वहाँ वो सब पृथक से आपको एडमिट कार्ड जो मिलेंगे वो सब आप में उसमें सारी सूचनाएं रहेंगी, किसको कब पहुँचना है क्या है। दोस्तों इसमें जो कनिष्ठ सहायक की जो हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग होती है, ये आपको दोनों पास करनी होती है। हिंदी टाइपिंग जो होती है वो 25 की आपको स्पीड लानी होती है, और इंग्लिश टाइपिंग जो होती है वो आपको 30 की स्पीड लानी होती है। अगर आपने अभी तक भी टाइपिंग नहीं सीखी है, अगर आप अब भी टाइपिंग सीखना शुरू करेंगे तो भी आप 25 और 30 की स्पीड बहुत आराम से ले आएंगे। हमेशा पॉजिटिव रहिए। वो आपका टाइपिंग टेस्ट बहुत ही सिंपल सा होता है, बहुत हार्ड नहीं आता है, सिंपल से वर्ड आते हैं। और जो यूपी ट्रिपल एस सी जिस सॉफ्टवेयर पे कराता है वो सॉफ्टवेयर भी बहुत अच्छा है। उस पर किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती, ना ही किसी प्रकार की कोई धांधली होती है, ना ही किसी प्रकार का कोई भ्रष्टाचार होता है। आपकी मेहनत ही आपको सफल बना सकती है। ठीक है। अगर आपने अभी तक भी टाइपिंग नहीं शुरू किया तो अभी भी आप अगर शुरू करेंगे तो भी आपका टाइपिंग बहुत ईजिली हो जाएगी। जो आपका हिंदी टाइप, इंग्लिश टाइप तो चलिए वो एक सेम फॉन्ट है, इंग्लिश टाइप में तो किसी को फॉन्ट की ज़रूरत नहीं है। हिंदी टाइपिंग जो है आपको उसमें 2 फॉन्ट मिलेंगे। जो एक तो आपको मिलेगा मंगल यूनिकोड फॉन्ट, जो मंगल फॉन्ट होता है
जिसमें आपका बीज की रो ए का वो ये जिसमें आपका रहता है, और कृतिदेव में आपका रहता है ए का छोटी हा वाला जो कृतिदेव वाला रहता है, उसमें आपको 2 फॉन्ट मिलेंगे, कृतिदेव और मंगल यूनिकोड। तो आप जिस पे भी चाहें उस पर कर सकते हैं। मंगल फॉन्ट थोड़ा सा ईजी पड़ता है, जिन्होंने अभी भी टाइपिंग नहीं सीखी है वो मंगल फॉन्ट सीखे हैं उनके लिए बेटर रहेगा, और जिन्होंने टाइपिंग सीखी जो कृतिदेव कर रहे हैं वो उसी पे प्रैक्टिस करते हैं। 25 की स्पीड कुछ भी नहीं होती है, 25 की बहुत आराम से आ जाएगी, बस आप बशर्ते ईमानदारी से मेहनत करेंगे तो। अगर आप मेहनत में ईमानदारी नहीं लिखाएंगे तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। और आपको 5 मिनट की टाइपिंग करनी होगी। 5 मिनट की टाइपिंग होती है, पहले इंग्लिश टाइपिंग होती है फिर हिंदी टाइपिंग होती है, ठीक है। पहले इंग्लिश टाइपिंग 5 मिनट की, फिर हिंदी टाइपिंग 5 मिनट की। इंग्लिश टाइपिंग में आपको कोई फ़ॉन्ट की कोई दिक्कत नहीं, जैसे आप स्टार्ट करेंगे आपका टाइम स्टार्ट हो जाएगा। आप रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के आपको लॉगिन करना होगा। आप जब सबमिट कर देंगे तो आपका स्पीड आपको वहीं पे शो होगा कि आपकी कितनी स्पीड आई है। जितनी स्पीड आपकी आई होगी वहाँ पे तुरंत आप देख लेंगे, अगर इंग्लिश में 30 से ऊपर आई है या 30 आई है तो आप पास हैं। हिंदी जैसे ही आप शुरू करेंगे 5 मिनट करेंगे, हिंदी में भी आपको स्पीड तुरंत ही जैसे आप टेस्ट फिनिश करेंगे आपको स्पीड शो कर देगा 25 की आई है कि 26 की आई है। अगर 24 पॉइंट भी कुछ आई है तो भी आप फेल हैं, 25 भी आई है तो आप पास हैं, ठीक है। तो आपको 5 स्पीड ज़्यादा रख के हमेशा टाइपिंग प्रैक्टिस करिए, ये गोल्डन रूल है। अगर 25 की स्पीड मांगी है तो घर पे आप 30 की स्पीड करेंगे, 30 से 35 के बीच में करेंगे तो वहाँ पे 25 की कर पाएंगे, ठीक है। अगर 30 की स्पीड मांगे इंग्लिश में तो आप इंग्लिश में 35 से 40 में कोशिश करिए करने की घर पे, क्योंकि घर पे आप कंफर्टेबल लेवल से करते हैं, अपने कीबोर्ड पे करते हैं, वहाँ पे कीबोर्ड दूसरा होगा, कंफर्टेबल लेवल नहीं होगा, और सबसे मेन बात है कि आप पे प्रेशर होगा। तो अगर 5 से 10 स्पीड में आप अपना वेरिएशन रखिए घर पे, अगर आप 30 में कर रहे हैं तो वहाँ 25 में कर लेंगे, है ना। तो ये अपना देखिए रहिए। स्टेनोग्राफर परीक्षा भी ऐसे ही होती है, उसमें टाइपिंग आपका सेम रहेगा 5 मिनट की। शॉर्ट हैंड का जो मैटर आपको डिक्टेशन दी जाएगी वो आपको लिखना रहेगा, ठीक है। उसको लिखने के लिए आपको मेरे ख्याल से आधे घंटे का समय दिया जाता है। इसको मैं शॉर्ट हैंड जो जानकारी है वो आपको पुख्ता करके आपको फिर से बता देंगे। शॉर्ट हैंड में जो डिक्टेशन शायद 5 या 10 मिनट की जाती है उसको आधे घंटे आपको टाइप करना होता है। फिर टाइपिंग का हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग का टेस्ट अलग से होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, अच्छे से प्रैक्टिस करिए। अभी से भी आप प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे तो भी आपका हो जाएगा। शॉर्ट हैंड का जो टेस्ट है उसके लिए हम अलग से एक वीडियो बना देंगे, उसमें आपको बता देंगे कि शॉर्ट हैंड कितना डिक्टेशन बोली जाती है और कितना उसमें टाइप देना होता है, तो उसका अलग से वीडियो बना देंगे शॉर्ट हैंड स्टेनोग्राफर वाला, है ना। बाकी कनिष्ठ सहायक और कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ लिपिक जो ये दोनों परीक्षाएं हैं ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। जितने लोग भी पास हैं रिटन में और जिनको टाइपिंग का कॉल आया है वो अपना आज से मतलब मन लगा के सिंसियरली इसका प्रैक्टिस शुरू कर दें। किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है, आपको टाइपिंग सॉफ्टवेयर चाहिए तो हमारे आप वेबसाइट governmentjobsup.com पे टाइपिंग का अलग से मेन्यू है, आप उस पर जा सकते हैं। उस पर टाइपिंग का आप देख सकते हैं, सॉफ्टवेयर भी पड़े हैं और कई सारी चीज़ें पढ़े हैं, फ़ॉन्ट भी पढ़े हैं, आपको फ़ॉन्ट भी मिल जाएगा, टाइपिंग सॉफ्टवेयर भी मिल जाएगा। वहाँ से आप नहीं देखना चाहते तो हमारा गवर्नमेंट जॉब्स यूपी का एंड्रॉयड ऐप है प्ले स्टोर से, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ से भी आपको टाइपिंग उसमें मेन्यू जाएंगे टाइपिंग वाले में, तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। फ़िलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।